हीटर हम आपके लिए लेके आए। अगर चाय है, कॉफ़ी है, वो ठंडी हो जाती है तो उसको क्विकली गर्म करने के लिए, या फिर कप के अंदर ही कॉफ़ी बनाने के लिए, ग्रीन टी बनाने के लिए इसका यूज़ कर सकते हो। तो मिनी कॉफ़ी हीटर आपके लिए हम लेके आ चुके हैं। काफ़ी छोटा पर काफ़ी काम की ये चीज़ है। देख सकते हो आप इसको डायरेक्टली आपके कप के अंदर रख के गर्म कर सकते हो। चीज़ें तो है ना, बढ़िया कमाल का छोटू सा गैजेट। ऐसे ही शानदार गैजेट्स देखने के लिए आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट कर सकते हो, जो कि है www.deodep.com।